डियर स्टूडेंट, पेज नंबर 92 से हम पढ़ेंगे। हाफ चैप्टर पढ़ लिया था, हाफ पढ़ेंगे। He parted the grass at the place where he had seen the fawn. उसने जहाँ fawn मृग शावक को देखा था वहाँ की घास को एक तरफ हटाया। It did not seem possible that it was only yesterday. यह संभव नहीं लगता कि केवल कल की ही बात थी। द fawn was not there. fawn वहाँ नहीं था। He circled the clearing. देयर वॉज नो साउंड नो साइड. उसने वृक्ष जगर के चक्कर लगाए, वहाँ कोई आवाज़ नहीं थी, ना ही कोई निशान था. द बजर्ड्स क्लैक्ड देयर विंग्स इम्पेशेंट टू रिटर्न टू देयर बिजनेस. फिर गिद्धों ने भी अपने पंख फड़फड़ाए, वे अपने काम पर वापस आने को आतुर थे. ही रिटर्न टू द स्पॉट्स वेयर द fawn had emerged and dropped on all fours, studying the sand for the small hoofs prints. वह उसी स्थान पर लौटा जहाँ मृगशावक उछला था और चित गिर पड़ा था. उसने छोटे खुरों के निशान ढूंढते हुए रेत को ध्यान से देखा. द नाइट्स रैन हैड वॉश्ड अवे ऑल ट्रैक्स एक्सेप्ट दोज ऑफ कैट एंड बजर्ड्स. जो नाइट्स की बारिश हुई थी उसने शेर व गिद्धों के निशान के अलावा सारे निशान मिटा दिए थे. Movement directly in front of his startled him so that he tumbled backward. ठीक उसके सामने हुई हलचल ने उसे इतना हैरान कर दिया कि वह पीछे की ओर लुढ़क गया. The fawn lifted his face on to his it turned its head with a wide wondering motion and shook him thought with the stare of its liquid eyes. मृगशावक ने अपना चेहरा उसकी ओर उठाया. उसने उसका सिर बड़ी हैरानी कर देने वाली गति से घुमाया और नम हाथों से घूरकर देखा. He was quivering. वह काँप रहा था. It made no effort to rise or run. जोड़ी could not trust himself to move. उसने उठने या भागने का कोई प्रयास नहीं किया था. जोड़ी हिलने की हिम्मत नहीं कर रहा था. He whispered, "It's me." वह फुसफुसाया, मैं हूँ. The fawn lifted its nose, scanting him. He reached out one hand and laid it on the soft neck. मृगशावक ने उसे सूंघने के लिए अपनी नाक उठाई. उसने एक हाथ बढ़ाकर नर्म गर्दन पर रख दिया. The touch made him delirious. He moved forward on all fours until he was close beside it. He put his arms around its body. A light convulsion passed over it, but it did not stir. स्पर्श टच ने उसे उत्तेजित कर दिया. 4 लेग्स पर वह आगे बढ़ा जब तक वह उसके पास पहुंच गया. उसने उसके शरीर को बाहों में ले लिया और हल्का सा कंपन करके उसे निकला, किंतु वह हिला नहीं. He stalked its sides as gently as though the fawn were a china deer and he might break it. Its skin was very soft. It was sleek and clean and had a sweet scent of grass. वह धीरे धीरे मृगशावक को अपने हाथों से फुसलाता रहा जैसे कि वह चीनी मिट्टी का बना हुआ हो और टूट गया हो. उसकी स्किन बहुत ही सॉफ्ट थी. वह साफ सुथरा था और उसकी स्किन पर घास की मीठी सुगंध थी. He rose slowly and lifted the fawn from the ground. Its legs hung limply. They were surprisingly long and he had to hoist the fawn as high as possible under his arm. वह धीरे से उठा और मृगशावक को उठा लिया. उसकी टांगें कमजोरी से लटकी हुई थी. वह हैरान करने योग्य लंबी थी. उसने धीरे से जमीन की तरफ अपने हाथों को आगे बढ़ाया उसको उठाने के लिए. He was afraid that it might kick and bleat at sight and smell of its mother. वह डरा हुआ था. उसे डर था कि वह लात मार सकता है या फिर उसकी माँ की गंध आने पर वह मिमिया सकता है. He skirted the clearing and pushed his way into the thicket.
उसने उस रास्ते का चक्कर लगाया और घनी झाड़ियों को धकेलकर रास्ता बनाया. It was difficult to fly through with his burden. The fawn's leg caught in the bushes and he could not lift his arm with freedom. इस बोझ के साथ मुकाबला करना कठिन था. मृग शावक की जो टांगे थी वो झाड़ियों में फंसी हुई थी और वह स्वयं उससे निकल नहीं पा रहा था. He tried to shield its face from prickling vines. Its head bobbed with his stride. उसने उस हिरन को झाड़ियों से बचाने का प्रयास किया और उसके जैसे डंग झाड़ियों के जो कांटे वगैरह थे वो उसके लग रहे थे तो वह अपना सिर ऊपर नीचे कर रहा था. His heart thumped with the marvel of its acceptation to him. He reached the trail and walked as fast as he could until he came to the intersections with the road home. He stopped to rest and sat the fawn down on his dangling legs. It wavered on them. He looked at him and breathed. जब मृग शावक ने उसको स्वीकार किया तो उसका हार्ट था वो जोर जोर से धड़कने लगा और फिर वह तेज़ी से चला. उस रास्ते तक जल्दी चला जहाँ जो रास्ता उसके घर की ओर जा रहा था. 2 रास्ते निकल रहे थे, वहाँ तक वह तेज़ी से चला. फिर वह थोड़ी देर आराम करने के लिए रुका और मृग शावक को उसकी झूलती हुई टांगों पर खड़ा कर दिया. उसने इधर उधर देखा और उसकी तरफ देखकर वह मिमियाया. He said enchanting, I shall carry you after I get my breath. वह सम्मोहित होकर बोला, मैं तुम्हें अपनी सांस ठीक करने के बाद लूँगा. He remembered his father saying that a fawn would follow it if it had first been carried. उसने अपने फादर को कहते हुए सुना था कि मृग शावक को पहली बार उठा लिया जाए तो वह पीछे पीछे आता है. He started away slowly. वह धीरे से दूर चलने लगा. The fawn started after him. मृग शावक ने भी उससे पीछे से घूरा. He came back to it and stalked it and walked away again. It took a few wobbling steps toward him and carried piteously. वह वापस उसके पास आया, उसे थपथपाया और पुनः दूर चला गया. मृग शावक ने उसकी तरफ कुछ डावाडोल कदम उठाया और दयापूर्वक वह चिल्लाया. It was willing to follow it belonged to him. It was his own. He was light-headed with his joy. वह उसके पीछे आना चाहता था. वह उसकी संपत्ति थी. यह उसका अपना था. वह खुशी के मारे सोच नहीं सकता था. He wanted to fondle it, to run and romp with it, to call to it to come to him. He dared not alarm it. He picked it up and carried it in front of him over his 2 arms. वह उसे लाड़ करना और उसके साथ भागना और खेलना और उसके पास आने के लिए उसे बुलाना चाहता था. उसने उसे चेताने की हिम्मत नहीं की. उसने उसे उठाया और अपने सामने दोनों बाहों में उसने भर लिया. It seemed to him that he walked without effort. उसे ऐसा लगा कि वह बिना प्रयास के चला हो. His arms began to ache and he was forced to stop again. उसने अपने आर्म दर्द करने लगी. वह फिर रुकने के लिए मजबूर हो गया. When he walked on, the fawn followed him at once. जब वह चलने लगा तो मृग शावक ने तुरंत ही उसके पीछे चलने लगा. He allowed it to walk a little distance, then picked it up again. फिर कुछ दूरी तक उसे चलने दिया, फिर उसे पुनः उठा लिया. The distance home was nothing. He could have walked all day and into the night. वह घर तक दूरी कुछ नहीं थी. वह तो इसे लेकर और पीछे आता देखकर दिन रात चल सकता था. Carrying it and watching it follow, he was wet with sweat, but a light breeze blew through the June morning, cooling him. वह पसीने से तर था पर जून की सुबह हल्की बयां उसे ठंडा करते हुए बह रही थी. The sky was as clear as spring water in a blue china cup. He came to the clearing. It was fresh and green after the night's rain.
आसमान उतना ही साफ था जितना नीचे नीले चीनी मिट्टी के कप के झरने का पानी व जंगल की साफ जगह पर आ पहुंचा। यह नाइट की हुई रेन के बाद स्वच्छ व हरा था। He fumbled with the latch and was finally obliged to set down the phone to manage it. Then he had an idea. He would walk into the house, into Penny's bedroom. वह साइकिल को खोलने की मकसद करता रहा और अंत में इसे व्यवस्थित करने के लिए मृगशावक को उतारना पड़ा। तभी उसे विचार आया कि वह घर में पेनी के बेडरूम में चलकर जाएगा। मृगशावक उसके पीछे पीछे चलेगा। With the fawn walking behind him, but at the step the fawn barked and refused to climb. Then he picked it up and went to his father. Penny lay with closed eyes. किंतु सीढ़ियों के पास मृगशावक ठिठक गया और उन पर चढ़ने से इनकार कर दिया। उसने उसे उठाया और अपने पिता के पास ले गया। पेनी अपनी आंखें बंद किए हुए लेटा था। जोडी कॉल्ड पापा लुक। जोडी ने कहा पापा देखो। पेनी टर्न हिज हेड। जोडी स्टूड बिसाइड हिम। पेनी ने उसकी तरफ सिर किया और जोडी उसके पास में खड़ा था। द फोन क्लच्ड हार्ड अगेंस्ट हिम। इट सीम्ड टू पेनी दैट द boy's eyes were as bright as the fawn's. He said, I am glad you found him. वह मृगशावक को कसकर पकड़े हुआ था। पेनी ने देखा कि बॉयज़ की आंखें भी उतनी ही चमकदार थी जितनी फ़ोन की थी। उसने कहा कि मुझे तुम पर गर्व है कि तुमने उसको पा लिया। मैं खुश हूँ कि तुमने उसको पा लिया। Jody then went to the kitchen. He found a wobble after him. A pan of morning's milk stood in the kitchen shelf. Jody किचन में गया और फ़ोन भी उसके पीछे पीछे गया। मॉर्निंग के मिल्क का बर्तन था वो किचन में सेफ रखा था। द क्रीम हैड राइजन ऑन इट। क्रीम उसके ऊपर आई हुई थी। ही स्किम्ड एंड क्रीम इनटू अ जग। ही पॉर्ड मिल्क इनटू ए स्मॉल गार्ड। उसने मलाई एक जग में निकाल दी और मिल्क को स्मॉल गॉर्ड में डाल दिया। ही हेल्ड इट आउट द फोन. It buttered it suddenly, smelling the milk. He saved it precisely from spilling over the floor. It could make nothing to the milk in the gourd. वह दूध को मृगशावक के पास में ले गया। उसने पहले तो दूध को सूंघा, फिर जड़ से उसने उसको पी लिया। उसने फर्श पर गिरने से उसको दूध को बचाया। मृगशावक उस गोड़ में मिल्क डाला था तो उसको वह समझ नहीं पाया।